अस्सलाम वालेकुम जी। गाड़ी है जी होंडा रिबॉर्न। फॉल्ट है शिफ्टिंग नॉइज, जैसे ही गियर शिफ्ट होता है जर्क फील होता है जी बहुत ज़्यादा। माउंटिंग टूट गया हुआ है जी। ये माउंटिंग रिप्लेस हो गया है जी। अल्हम्दुलिल्लाह शिफ्टिंग क्लियर हो गई है, नॉइज भी खत्म हो गई है। बताइए सर, कैसा रहा जी? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। इट्स वेरी गुड। जो इशू थे वो सारे क्लियर हो गए। अब ड्राइव में और ज्यादा मजा आ रहा है। इट्स वेरी गुड। हाँ, बेहतर हो गया सर। बहुत बहुत तो बेहतर काम हो से गया। मुतमईन है। वेरी सेटिस्फाइड। थैंक यू सर, थैंक यू।